Good afternoon. We are seized of a matter which has been reported, and also an FIR has been registered late night on 20th of October, the Saturday which has just gone past, against Oman Chandy. Oman Chandy is the former chief minister of Kerala, and was found, there were allegations and accusations about solar panel scam. And the accused in solar panel scam, along with a co-accused, had alleged rape charges against Oman Chandy and also KC Venugopal. So my question is to Mr. Rahul Gandhi, that two of your friends are found involved in rape cases. Does it behoove you to mock Beti Bachao, Beti Padhao? The fact is that four people who have been named in the report, that is Tenny Jopan and Jikumon Jekon, Salim Raj, Kuruvilla, these are people who were found allegedly involved in the scam. And then the then UDF government made a judicial commission. The judicial commission filed a report of 1,000 plus pages, almost 2,000 pages in 2017. And that report, when taken into cognizance, Mr. Chandy challenged that report before the Kerala High Court. And Kerala High Court said that the letter of the accused, I'm not naming her, though solar scam accused name is all over the press, all over Google, you can get her name, there's no problem. But based on that letter needs to be kept separately, but Mr. Chandy portrayed it as his victory. So he got a small relief in the sense that partly the petition was allowed, and in that petition it was said that the letter be kept separately and those allegations be kept separately from the solar scam case, and solar scam he should have been kept out. Then he claimed it as his victory, but the Kerala government has taken cognizance of the matter. And on this Saturday, the case has been filed against Mr. Chandy, along with Mr. KC Venugopal, on charges of rape. Mr. Chandy was found and as claimed by the victim that he raped her in his official residence, which is Cliff House, and KC Venugopal raped her in Rose House, which was then minister's residence, Mr. AP Anil Kumar. And that goes to show that there is a list of sexual harassment and rape cases. And there's an old case which is against Mr. Rahul Gandhi himself, which was a 2007 case, Sukanya rape case. Then IT cell person, Mr. Chirag, who has now been arrested. Bhavri Devi Khan, Bhavri Khan, Tandoor case. I don't want to get into the comments like Tanch Mal and things which their leaders have made in the past. And Shri Prakash Jaiswal, Neelmani Sen. I mean, the list is just goes on and on. Abhijit Mukherjee. So, Dharamveer Gopal from Haryana. So all I want to say is that a serious thing like Beti Bachao, Beti Padhao under these circumstances cannot be mocked at. Mitro, main aapke madhyam se pure desh ko ye batana chahati hu ki Beti Bachao, Beti Padhao ek bahut hi serious abhiyan hai, jis abhiyan ke antargat mahilaon ko maan samman aur सुरक्षा के विषयों पर समाज को जागरूक करके काम आगे बढ़ाने की बात है, और महिला उत्पीड़न के खिलाफ आवाज़ उठाई जाए, ऐसी निर्णायक भूमिका सरकार अदा कर रही है। और यहाँ तक कि फीमेल फीटिसाइड की अगर आप नंबर्स देखें तो आप पाएंगे कि जो राज्य पहले बहुत ही ख़राब हालत में थे, वहाँ पे 142-143 डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं इन सब समस्या से बाहर आए हैं और संख्या में वृद्धि हुई है, और इसलिए हुई है कि सरकार इन विषयों को बहुत ही
संजीदगी से ले रही है और बहुत सेंसिटिव तरीके से इन मैटर्स को हैंडल कर रही है. लेकिन जब इन मैटर्स को इतनी सीरियसली और सेंसिटिव तरीके से हैंडल किया जा रहा है, उस समय पर ऐसे अभियान का मजाक उड़ाना, मखौल उड़ाना राहुल गांधी जी को शोभा नहीं देता, जिनका अपना और उनकी पार्टी का इतिहास जो है वो पूरे देश के सामने है. अभी 20 अक्टूबर को ओमान चांडी के खिलाफ जो है रेप के केस को दर्ज किया गया है, और ये 2012 में एक महिला और उनके साथी जिनके ऊपर सोलर स्कैम का केस बना था कि सस्ते दामों पर लोगों को सोलर स्कैम उपलब्ध कराया जाएगा और वो कमीशन भी बनाया गया. उस समय की यूडीएफ की सरकार ने उसको लेकर एक कमीशन बनाया, और जब वो कमीशन बना तो उस कमीशन में सामने आया कि तकरीबन 2000 पन्नों का वो रिपोर्ट दाखिल हुई, और वो रिपोर्ट 2017 में दाखिल हुई. 2017 में जब रिपोर्ट दाखिल हुई तो उस रिपोर्ट के खिलाफ चैंडी साहब जो हैं हाईकोर्ट चले गए, और हाईकोर्ट ने कहा कि जो चिट्ठी उसमें महिला की है, उस विक्टिम महिला की चिट्ठी को अलग किया जाए, दो मामलों को अलग किया जाए. लेकिन ओमान चांडी जी ने इसको अपनी विक्ट्री के रूप में दिखाने की, जताने की कोशिश की कि वो जीत गए, जबकि ये कहा गया था कि जो रेप चार्जेस हैं वो अलग हैं और जो स्कैम के चार्जेस हैं वो अलग हैं. चार लोग जो कि ओमान चांडी जी के बहुत ही क्लोज सर्किट वाले थे, जो कि बहुत नज़दीकी उनके काम करते थे, जिसमें टेमी जोपान, जिकू मौन, जेकॉन, सालिम राज जो कि गनमैन था, और कुरुविला, इन चारों लोगों का नाम आया. ये खास चांडी जी के स्टाफ के लोग थे, लेकिन डायरेक्ट चांडी जी के बारे में कोई एविडेंस नहीं, एविडेंस की कमी के कारण उनका नाम सोलर स्कैम से हटाया गया. लेकिन महिला की जो बाकी एलिगेशंस थी उसको कोर्ट ने कहा कि अलग रखें. उसी विषय को अलग करते हुए अब की जो सीपीआईएम की सरकार है उसने मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री और केसी वेणुगोपाल जो पूर्व मंत्री हैं, उन दोनों के खिलाफ जो है रेप केस दर्ज किया है. और रेप केस दर्ज होने के बाद ऐसी तमाम चीज़ें सामने आई हैं जिसमें आईटी सेल के चिराग हैं जो कि कांग्रेस पार्टी के खुद काम करने वाले हैं, भवरी कांड है, और हरियाणा के पूर्व मंत्री हैं, राहुल गांधी जी का खुद का नाम है. ऐसे तमाम केसेस हैं जिसके अंदर जो है कांग्रेस के नेताओं को लिप्त पाया गया, सेक्सुअल हैरेसमेंट से लेके तमाम इस तरीके के ऑफेंसेस में. आपके माध्यम से मैं सिर्फ यही कहना चाहती हूँ कि जहाँ पे भी महिलाओं के विषयों की बात हो वो सेंसिटिवली हैंडल होनी चाहिए, कोई भी राजनीतिक दल उसमें इनसेंसिटिविटी ना दिखाए, और केस आधारित और एविडेंस आधारित बात की जाए. बहुत बहुत धन्यवाद. Any questions related to this? Welcome. देखिए, मैं वापस आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि कुछ हफ्ते पहले मैंने इस विषय पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और ये बताने की कोशिश की थी कि जब भी दाम की बात आती है तो केंद्र सरकार को केवल एक्साइज ड्यूटी मिलती है जो कि लीटर के हिसाब से मिलती है, उसमें पैसे के बढ़ने घटने के साथ, दाम घटने बढ़ने के साथ उसका लाभ या कुछ केंद्र सरकार को नहीं मिलता. और जो भी केंद्र सरकार को 19 रुपया अगर प्राप्त होता था तो उन्होंने घटाकर अपना 17 कर दिया और 17.5, और उसके जो पैसे हैं उसका भी 42% जो है दिल्ली सरकार या अन्य राज्य सरकारों को जाता है. लेकिन वैट जो है दिल्ली के अंदर 27% है, और वो 27% सीधे तौर पर राज्य सरकार को जाता है, और 27% भी जाए क्योंकि राज्य ने भी अपना काम करना है. लेकिन जब कीमत बढ़ती है, डॉलर और रुपये का आकलन में फर्क आता है, तो उसमें एक्स्ट्रा जो डिफरेंशियल है वो 27% के ऊपर उनको वो पैसा भी मिलता है. इसलिए मेरा उस समय भी आग्रह था, आज भी मैं आग्रह कर रही हूँ कि दिल्ली हो या अन्य जो गैर भाजपा शासित प्रदेश हैं, वो लोगों ने अपने दाम वैट के माध्यम से कुछ भी कम नहीं किए हैं,
27% भी लेते रहे तो जो डॉलर रुपए की कीमत बढ़ने से उनको एक्स्ट्रा लाभ मिला है, कम से कम वही जनता को दे दें, क्योंकि उनका परसेंटेज कैलकुलेशन मेथड है। और आज भी जनता को लाभ ना देकर उसका एक्स्ट्रा लाभ खुद लेकर जो दिल्ली की सरकार है वो जनता की मदद नहीं कर रही है, बल्कि जनता का नुकसान कर रही है। और जो पेट्रोल पंप वाले हैं वो भी परेशान है, क्योंकि उनकी सेल कम हुई है और ज़्यादातर लोग एनसीआर से पेट्रोल भरवा रहे हैं दिल्ली के आसपास से। तो ये कहना, भाजपा के ऊपर इल्ज़ाम लगाना तो गलत होगा। अपने हिस्से का काम करें अरविंद केजरीवाल, क्योंकि वो लगातार काम से भाग रहे हैं। So Mr. Khurshid is no different from rest of the people. Agenda seems to be keeping BJP out, but no pro-government agenda is what Mr. Khurshid is following. Mr. Khurshid needs to answer what happened when they were in power and what kind of developmental projects to the economic benefit they brought for the country, which he is not able to answer, and what is the principle of Mahagathbandhan. Like, you don't have a problem in having a adjustment for the sake of adjustment. Aap Muslim League ke saath bhi baith jayenge aur phir mandir ke chakkar lagayenge. Khurshid sahab, ye jawab de na ki wo dakshin bharat ke andar MIM se lekar Muslim League ke saath jo hai gathbandhan kar sakte hain, kyunki bhajpa ko bahar rakhna hai, lekin wahi Rahul Gandhi Madhya Pradesh jaakar mandir ke chakkar laga sakte hain. ये उनकी राजनीति होगी, लेकिन देश मुझे लगता है ये सब बातें बहुत अच्छी तरह समझता है। मोदी सरकार पर आरोप लगा दिया कांग्रेस को, कहने कि इनके करीबी जो अधिकारी थे वो रिश्वत के मामले में पकड़े गए, सी गए। मेरे को इसकी डिटेल मालूम नहीं है, और क्योंकि मैटर्स अभी पेंडिंग है इसलिए मैं इस विषय में नहीं बताऊंगी और कुछ बोलना नहीं चाहती। मैं तो कहती हूँ कि आपके पास 70 साल से ज़्यादा समय था स्वतंत्रता आंदोलन की विरासत को हथियाने का और नेताजी सुभाष चंद्र बोस को महान डिक्लेयर करने का, आपने वो नहीं किया। आपने केवल और केवल गांधी नेहरू परिवार के अलावा जितने स्वतंत्रता सेनानी थे सबका नाम मिटाने की कोशिश की, और इसके गवाह वो सब लोगों के परिवार हैं जो खुद स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल थे, और उन्होंने बहुत नज़दीक से देखा है कि किस तरीके से इस देश के महान नेतृत्व को पीछे रखने की भरसक प्रयास किया गया और केवल एक परिवार को बढ़ाया गया। और आज शायद यही तथ्य उनके सामने आंख में आंख डाल कर कर तथ्य बोल रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी नहीं बोल रही। कौन कह रहे हैं? अभिषेक मनु सिंघवी, आपको क्या उम्मीद है? देखिए, मैं इस पे कुछ कहना नहीं चाहती, क्योंकि मुझे लगता है कि जो वकील हैं वो वकालत में उनको कई बार तो कई चीज़ों की डिटेल पता नहीं होती, और जो भी कुछ है वो फैक्ट उनको ने खुद ही अपने बयान में कह दिया कि वो पैसा वापस कर दिया गया, यानी जब सब पता चला गया होगा तो लौटा दिया, उसमें क्या बात है? मतलब आप प्रोफेशनल हैं, प्रोफेशन में वकीलों के पास कौन लोग आते हैं? उसका जवाब मैं दे चुकी हूँ ना, तब अगला सवाल कुछ और है तो पूछिए। लेडीज, विमेन, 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 अरे मी, हाँ देखिए, अगर मैं उनकी बात, पहली बात तो है जो टाइम है वो बताता है कि वो वहाँ पे इस हादसे के बाद वहाँ से गई हैं, लेकिन अगर आप तथ्यों को देखें, बहुत ही दुखद घटना है, और तथ्यों के आधार पर मुझे लगता है कि इन्हें खुद
संजीदगी से इस विषय को लेना चाहिए। और पहला विषय तो ये है कि उनके सामने जो आयोजक थे वो घोषणा कर रहे थे कि आप को जो क्राउड दिखाई दे रहा है ये कुछ नहीं है, 5000 लोग रेलवे ट्रैक पे खड़े हुए हैं, ये आयोजकों की घोषणा है। और मैं इस बात को सिर्फ दो बातें आपको याद दिलाना चाहती हूँ। पहला किस्सा तो याद दिलाना चाहती हूँ उस समय का जब प्रधानमंत्री नहीं थे और हमारे स्टार प्रचारक के रूप में बिहार में गए थे और जहाँ पे बॉम्ब ब्लास्ट शुरू हो गया था। और उस समय पर उन्होंने बिल्कुल अपना एक ऐसी हिम्मत का परिचय दिया कि वहाँ खड़े रहे और लोगों को इतने भारी क्राउड को मैनेज किया समझदारी के साथ और उस पूरे मामले को कंट्रोल किया। दूसरा हादसा अभी कुछ महीने पहले की बात है बंगाल के अंदर, जब वो टेंट गिरने का हुआ तो उन्होंने एसपीजी वालों को कहा कि भाई आप मेरी चिंता छोड़िए, आप पहले जाके वहाँ पे मदद कीजिए। जब हादसा होता है तो नेता का नेतृत्व तभी दिखाई देता है कि जब अचानक से कोई दुर्घटना हुई आपका रिस्पॉन्स क्या था। तो अगर मैं बड़ी बोल नहीं बोलना चाहती लेकिन मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहती हूँ कि अगर कोई आयोजक मेरी उपस्थिति में ये कहता कि 5000 लोग ट्रेन लाइन पे खड़े हैं तो मैं उसके हाथ से माइक लेके तुरंत कहती कि भाई बाहर निकलो, वहाँ पे खड़े होने की जगह नहीं है और मुझे ये दिखाने की ड्रामा करने की ज़रूरत नहीं है कि आप 5000 लोगों को 10000 लोगों को लाइनों पे खड़ा करोगे, लाइनों से हटो। पहली घोषणा ये होनी चाहिए थी और उसी से नेतृत्व की क्षमता और दुर्घटना के समय पे आपका रिएक्शन लेवल क्या है। आपका रिएक्शन लेवल ये है कि आपको चापलूस लोग पसंद आ रहे हैं, आपकी सोच भी नहीं है कि कोई दुर्घटना भी हो सकती है, ये आपके विषय में ज़्यादा बड़ी टिप्पणी होगी। मैं कायदे से ये भाषण नहीं देना चाहती थी लेकिन आपने क्योंकि प्रश्न उठाया तो मुझे लगता है कि नेतृत्व की क्षमता के आधार पर लोगों का चयन होना चाहिए। देखिए आज का दिन जो है वो ओमान चैंडी पर कांग्रेस से पूछने का है और अगर उनके डिफेंस में सिंघवी साहब जैसे लोग खड़े होते तो उनसे प्रश्न करने का है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तक ही रखें तो बेहतर होगा। I'm sorry ma'am, because the allegations against the director have also come. So there are issues. I don't want people to lose faith in the institutions. I want people to have faith in institutions. Let the whatever mechanism is government takes up the issue, let them take it up and we'll get back to you on this issue separately. We must get back to you on this issue separately. Not to be dealt today. Anup. राहुल गांधी जी से पूछ लिया उन्होंने ये बयान देने से पहले? तो अभी पी चिदम्बरम साहब कुछ भी कहे ना, राहुल गांधी या सोनिया गांधी क्या कहते हैं वो तो पूछो। देखिए मैं आपके माध्यम से ये कहना चाहती हूँ कि दो किस्म की रिपोर्ट है, एक रिपोर्ट डायरेक्टर के खिलाफ भी है और एक रिपोर्ट स्पेशल डायरेक्टर के खिलाफ भी है। हम चाहेंगे कि जनता का विश्वास सीबीआई के इंस्टीट्यूशंस में और तमाम इंस्टीट्यूशंस में बरकरार रहे। अभी सरकार इस पे अपना जो भी मत है वो आपके समक्ष रखेगी और इस पर हम आपको बाद में आगाह करेंगे, इसके विषय में बताएंगे, क्योंकि अभी सरसरी तौर पर इतने सीरियस मामलों को नहीं लिया जा सकता, इसके ऊपर अलग से विषय के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए। आज का दिन कांग्रेस पार्टी से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पर जवाब मांगने का है। आप कुछ पूछना चाहते हैं? थैंक यू, धन्यवाद।